देरी हेलो दोस्तों, बैक टू माय यूट्यूब चैनल सूरज सरोज में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज कोई यूट्यूब का टिप्स एंड ट्रिक नहीं दिया जाएगा। आज एक ब्लॉग वीडियो है जो कि एक बोट कंपनी का एयरबड्स लिया हूँ, इसी का अनबॉक्सिंग होगा। तो दोस्तों, मैं दिखाता हूँ। अगर आप शुरू से लेकर अंत तक बने रहेंगे तभी आप देख पाएंगे। तो हम शुरू करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और अनबॉक्सिंग करते हैं। बिना देरी करते हुए इस बोट कंपनी का मैं चीर फाड़ हरण करता हूँ देसी अंदाज में। तो दोस्तों, सबसे पहले बताओ मैं कहाँ से इसको मारूं। यहाँ से मारता हूँ सबसे पहले। तो दोस्तों, यहाँ पर इसका थोड़ा टाका का फाड़ फोड़ दिया हूँ। अब इसका बच्चा मैं निकालने वाला हूँ। तो दोस्तों, दिखाता हूँ वो कैसा है। तो दोस्तों, यहाँ पर खुल के रेडी हो चुका है और इसे थोड़ा निकालते हैं और दिखाते हैं भाई लोग। ये तो निकल ही नहीं रहा है, ये बताओ क्यों। इसका पैकिंग तो भाई कुछ अलग लेवल का है। एक ये बोर्ड मिलता है, यहाँ पर देख सकते हैं, और यहाँ पर खुल के कुछ ऐसे आता है। और इसका एक चार्जर भी मिला है, सी टाइप है यहाँ पर। और इसका थोड़ा देखते हैं, चार्ज भी है। तो दोस्तों, अब इसको रखते हैं। और हाँ, अगर आपको ये चाहिए तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, लिंक लगा दिया हूँ, वहाँ पर जाके ले सकते हैं और विजिट कर सकते हैं। तो हम चलते हैं, बंद करते हैं।